हमारे धौलपुर में इतनी बारिश हो रही है सुबह से और कोई भी धौलपुर में पानी का निकास नहीं है। गली में, मोहल्ले में, घरों में इतना पानी है कि लोग बाग घर से निकल नहीं पा रहे हैं। आज बच्चे भी स्कूल भी जाने से बहुत तकलीफ में है और पानी का इतना निकास नहीं है। नाला भी पूरा चौक डला हुआ है। आप देख सकते हो धौलपुर की सड़कों पे कितना पानी है। लोग बागों को ये नगर पालिका वाले नहीं सोच रहे हैं, रानी नहीं सोच रही। रानी को ये वोटों के लिए आ जाती हैं और वो वोटों के बाद कोई उनको हुई नहीं है, ख्याल ही नहीं है। जनता सब पूरी परेशान हो रही है। पानी बहुत ज़्यादा घरों में, गलियों में, मोहल्ले में भर रहा है। मतलब पूरे घरों में हमारे सामान बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया। बाइकें ख़राब हो रही हैं, रोड बिल्कुल पक्की नहीं बना रहे हैं और नल्ले सही नहीं निकले हुए हैं। जगह मान लो पानी वजह से परेशान हो रहे हैं।